और सीमा जी, आपको कैसा लग रहा है आपका फर्स्ट बारबेक्यू इन बेंगलोर? अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। हमारा क्या एक्सपेक्टेशन है आपकी इससे? बहुत अच्छा ग्रिल होगा। गुड। हाँ जी रचित जी, आप कुछ कह रही थे? लाइफ में पहली बार आग लगाई। रचित जी बताएंगे कि कुल मिला के कितना टाइम और लगेगा? दर्शक बेकाबू हो रहे हैं। मेरे अनुमान के अनुसार, अरमान नहीं अनुमान अच्छा है के अनुसार कम से कम 10-15 मिनट लगेंगे। ओके। यहाँ पे चिकन मैरिनेट होते हुए